हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका यूजफुल टिप्स एंड ट्रिक्स फॉर होम चैनल में। फ्रेंड्स, बारिश का मौसम शुरू होते ही हमारे घर में सभी को सर्दी खांसी की परेशानियां भी शुरू हो जाती है। ऐसे ही सर्दी खांसी से बचाने के लिए आज हम बनाएंगे एक बहुत ही इफेक्टिव होम रेमेडी, तुलसी का काढ़ा, जिसे हर्बल टी भी कहा जाता है। काफी सारे मसालों के साथ बनने वाला ये तुलसी का काढ़ा पीते ही आपको सर्दी खांसी में बहुत ही आराम मिलेगा। इसे पीने से आपकी इम्यूनिटी पावर भी बढ़ जाती है। तो बहुत ही गुणकारी इस तुलसी का काढ़ा घर पर बनाने के लिए हमें चाहिए 4 से 5 तुलसी के पत्ते, एक दालचीनी स्टिक, थोड़ा सा अदरक, 4 से 5 लौंग, 5 से 6 काली मिर्च पाउडर, 1 चम्मच ग्रेट किया हुआ गुड़, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और थोड़ा सा लेमन ग्रास यानी कि गवती चाह, और हमें चाहिए 1 गिलास पानी। सबसे पहले गैस पर किसी बर्तन में 1 गिलास पानी ऐड करें और इस पानी को अच्छे से उबालने के लिए रखें। पानी में जब अच्छे से उबाल आ जाए तो इसमें ऐड करें ग्रेट किया हुआ अदरक, 4 से 5 लौंग, 5 से 6 साबुत काली मिर्च, 1 दालचीनी स्टिक, थोड़ा सा लेमन ग्रास यानी कि गवती चाह, 5 से 6 तुलसी के पत्ते जिसे हम हल्का तोड़ के डालेंगे, 1 टेबलस्पून ग्रेट किया हुआ गुड़, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर। एक बार इन सभी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लें और इसे उबालने के लिए रखें। 1 गिलास पानी को पूरा आधा होने तक इसे हम उबालने के लिए रखेंगे। कुछ देर बाद आप देख सकते हैं ये पानी उबल के आप सिर्फ आधा गिलास ही रह गया है। अब इस स्टेज पे हम गैस को बंद कर लेंगे, इसे हल्का ठंडा कर लेंगे और इसे स्ट्रेनर की हेल्प से अच्छे से स्ट्रेन कर लेंगे। ये हल्का गुनगुना हो तभी आप इसे पी लें। स्ट्रेन करने के बाद ये जो काफ़ी सारे मसाले बचे हैं इसे आप फेंके नहीं, इससे आप चाय बनाते वक्त इस्तेमाल कर सकते हो। तो अगर आपको भी सर्दी खांसी की परेशानी है तो घर पर इस तुलसी के काढ़े को ज़रूर बनाएं और इसका सेवन करें, तो आपको इससे बहुत ही आराम मिलेगा। फ्रेंड्स, अगर आपको हमारा ये आज का वीडियो यूजफुल लगा हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए। कुछ ऐसे ही हेल्दी रेसिपीज देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब बटन के आगे दिए गए बेल बटन को प्रेस कीजिए ऐसे ही कुछ हेल्दी रेसिपीज और यूजफुल टिप्स सबसे पहले देखने के लिए।